morning student. How are you all? I hope you are fit and fine. हम लोग आज पढ़ेंगे इंग्लिश में पढ़ेंगे हम लोग लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल ओ, क्योंकि हम लोगों ने कल क्या पढ़ा है, लॉन्ग साउंड वॉवेल ई पढ़ा है। आज मैं पढ़ाएंगी आपको वॉवेल ओ, लॉन्ग साउंड। ओके, चलिए मैम से पढ़िए लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल ओ। और आप लोग को वीडियो जरूर वॉच करना है, क्योंकि आप कुछ बच्चों की कॉपी होमवर्क अच्छे से होके नहीं आई है। कुछ बच्चों ने मैथ में होमवर्क किया ही नहीं है कॉपी में। कॉपी में आप लोगों ने वर्क किया है, तो जो कॉपी होमवर्क की जाएगी आप लोग को उसी कॉपी में वर्क करना है। ओके, FOOL फूल, यहाँ डबल ओ लगा जो कि ये लॉन्ग साउंड है। FOOL फूल, COOL कूल, STOOL स्टूल, MOON मून, ROOM रूम, BALLOON बलून, SPOON स्पून, BROOM ब्रूम, TOOL टूल, HOOK हुक, SOON सून, COOK कुक, LOOK लुक, TOOK टुक, GROOM ग्रो। ओके, चलिए रिपीट अगेन, मैम के साथ आप लोग जरूर रिपीट करिएगा। FOOL फूल, COOL कूल, STOOL स्टूल, MOON मून, ROOM रूम, BALLOON बलून, SPOON स्पून, BROOM रूम, TOOL टूल, HOOK हुक, SOON सून, COOK कुक, LOOK लुक, TOOK टुक, GROOM ग्रो। इसी तरह आप लोग को बुक में आप लोग के लिखा हुआ है, मैंने ये बुक से लिखा है। ओके, आप लोग बुक में अच्छे से रीड करिएगा। पेज नंबर 27। ओके, चलिए अब आप कॉपी में होमवर्क दिखाते हैं। ये आपका होमवर्क है। सबसे पहले डेट मेंशन करना है, फिर लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल ओ, COOL कूल, COOL कूल, COOL कूल, COOL कूल, COOL कूल, COOL कूल, COOL कूल। नेक्स्ट क्या है, STOOL स्टूल, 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 STOOL स्टूल। नेक्स्ट क्या है, MOON मून, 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 TOOL टूल, TOOL टूल,
TOOL tool, TOOL tool, TOOL tool, TOOL tool, TOOL टूल। ऐसे आप लोग को नीट एंड क्लीन वर्क करना है। ओके स्टूडेंट, आपको मैम ने कॉपी में दिखाया ना SW कैसे करना है। आप लोगों को CW की कॉपी में नहीं करना है, क्योंकि केवल SW की कॉपी में करना है और नीट एंड क्लीन वर्क कॉपी में ही अच्छे से करिएगा। कुछ बच्चे बिल्कुल नीट एंड क्लीन वर्क नहीं किए हैं। ओके, अच्छे से करना है और वीडियो जरूर वॉच करना है। बाय बाय स्टूडेंट।